देखो, ये जादूगर अजीब जादू दिखाकर हम लोगों को कैसे बेवकूफ बनाते हैं, और ये जादूगर तो कैसे इस लड़के का सिर चारों तरफ घुमा रहा है। अब इस जादूगर को देखो कैसे इसने अपने सिर को बॉक्स में रखकर गायब कर लिया है। जादूगर के इस जादू को देखकर तो सारी पब्लिक के होश उड़ जाते हैं। तो आखिरकार जादूगर ने अपने सिर को गायब कैसे किया, इसे जानने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक करो, और अगर पाकिस्तान से हो तो कमेंट करो। याद रहे, लाइक सिर्फ वही करेगा जो सच में इंडिया से है। दरअसल इस बॉक्स के अंदर कुछ ऐसा खांचा बना होता है जिसमें जादूगर अपने सिर को छिपा कर रखता है, लेकिन खांचे की सतह पर बनी पेंटिंग्स की वजह से लोगों को ये